हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आज हूँ बुधवार संध्या। आज संध्या समय राज्यर देश विदेशर अनेक बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक रही। तेबे आसतु नजर पकाइबा आज संध्या समय आसीथिबा समस्त बड़ खबर गुड़िक कौन रही। डेली डेली यही नुआ नुआ अपडेट पाइबा आम चैनल को सब्सक्राइब करनी पाखे बेल आइकन प्रेस कर दिंतु जहाँफल आमर जब भी नुआ नुआ वीडियो आसो आप सर्वप्रथमे देखिपारे। नंबर 1 मधुबाबू पेंशन योजना रे जोड़ी है नुआ सेक्शन। कोरोना रे बापा माँ को हराई अनाथ होइथिबा शिशु मानकु ओडिशा सरकार मासिक सहायता प्रदान करिवे। सेहिपरि कोविड रे मृत्युवरण करिथिबा व्यक्तिंक पत्नी को मधुबाबू पेंशन योजना रे शामिल कराजिबो। सामाजिक सुरक्षा और भिन्नक्षम सशक्तिकरण मंत्री अशोक पंडा कहिसंती अनाथ होइथिबा पिला मानकर आयर सीमा नाही। तेणु मधुबाबू पेंशन योजना रे आउ एक सेक्शन जोड़ा है जहाँ MBPY कोविड एथिरे अनाथ पिला मानकु मासिक 500 टंका दियाजिबो। ब्लॉक स्तर रे एमानकर तथ्य अछि सेमानकु चिन्हट करबाकू जिलापाल और सामाजिक सुरक्षा अधिकारी मानकु निर्देश दिया जाइछि। नंबर 1 बात्या बन्या मुकाबिला पाई विद्युतर हेब स्थायी प्रतिकार। बात्या बन्या भली विपर्ययर सामना करबाकू प्रस्तुत हेउछि स्थायी प्रतिकार व्यवस्था। उपकूल अंचल में 12 फुट उच्चर रहिबो ट्रांसफॉर्म और कंट्रोल पैनल। अंडरग्राउंड केबुल सहित अत्याधुनिक व्यवस्था रे हेब विद्युत जोगाण। बात्या अंचल परिदर्शन करी फेरिबा परे प्रतिक्रिया रखिचंती शक्ति मंत्री दिव्यशंकर मिश्र। से कहिचंती बालेश्वर दायित्व देइथिबारु मुख्यमंत्री को कृतज्ञ जणाइचंती। नंबर 3 बातिल होई पारे CHSE द्वादश श्रेणी परीक्षा। CBSE द्वादश परीक्षा बातिल हेबा परे एबे तत्पर होइचंती राज्य सरकार। आज स्कूल और गणशिक्षा विभागर एक गुरुत्वपूर्ण बैठक बसिछि। उच्च माध्यमिक शिक्षा परिषद बा CHSE द्वारा परिचालित जुक्त 2 परीक्षा हेबो कि नहीं ए नहीं आलोचना हेबार संभावना रही। एही बैठक रे मंत्री और सचिवों सहित आलोचना होई पारे। जुक्त 2 परीक्षा को नहीं आजिर बैठक रे गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति निया जाई पारे। पूर्वरु राज्य रे 10म श्रेणी परीक्षा मध्य बातिल होईछि। आउ एबे जुक्त 2 परीक्षा मध्य बातिल करा जाई पारे। गतकाली CBSE द्वादश श्रेणी परीक्षा को बातिल करा जाईछि। नंबर 4 लॉकडाउन खोलिला परे मध्य चली पारिबो नाही घरोई बस। राज्य रे वर्तमान लॉकडाउन चलिथिबारु बस चलाचल बंद रहिछि। तेबे लॉकडाउन खोलिबा परे मध्य घरोई बस चली पारिबो नाही। कारण डिसेंबर शेष सुधा 10,000 रु अधिक ऑफ रोड होईछि बस। तेबे बस चलिबा पई उभय केंद्र और राज्य सरकारक सहयोग लोडिचंती बस मालिक संघ। 3 दफा दाबी सहित मुख्यमंत्री समेत केंद्र अर्थमंत्री और प्रधानमंत्री को दाबी जणाइछि संघ। ऑफ रोड होइथिबा बस गुड़िक चलाचल पई सरकार अनुमति प्रदान करने सहित बस कर्मचारी और मालिकों को आर्थिक सहायता प्रदान पई संघ दाबी करिछि। नंबर 5 गोटे दिन में दियाजिबो कोटिए टीका। जुलाई अधारू बा अगस्ट आरंभ देश में दिन को 1 कोटी टीकाकरण कराजिबो। ICMR मुख्य डाक्तर बलराम भार्गव यही सूचना देइचंती। से कहिचंती वर्ष शेष सुधा आमे 108 कोटी लोकों को टीकाकरण करि पारिबो। वर्तमान उभय सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक सेमानकर उत्पादन को बहु मात्रा रे बढ़ाई सारिचंती। तेणु भविष्यत में टीकार अभाव देखा मिलिबो नाही। एबे मध्य देश रे टीकार अभाव नाही बोली से दृढ़ोक्ति प्रकाश करिचंती। नंबर 6 प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना रे स्वास्थ्यकर्मी मानक पई बीमा योजना। केंद्र सरकार आगुआ एक जरूरी पदक्षेप ग्रहण करी 24/4/2021 ठारू प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज अंतर्गत कोविड-19 मुकाबिला करुथिबा स्वास्थ्यकर्मी मानक लगी बीमा योजना को 1 वर्ष पाई बढ़ाई देइचंती। जिलापाल द्वारा प्रमाणित दाबी गुड़ी को 48 घंटा मध्य मंजूरी देवा सहित बीमा अर्थ पठाइबे कंपनी। नंबर 7 अधा कर्मचारी रे चलिबो स्कूल कहिले हरियाणा सरकार। ग्रीष्म छुट्टी पर जून 1 हरियाणा रे समस्त स्कूल गुड़िक खोली। स्कूल खोली समस्त छात्र छात्री आसंता 15 तारिख पर्यंत स्कूल आसीबे नाही। एही समय रे अधा स्कूल कर्मचारी स्कूल आसीबे बोली शिक्षा विभाग पक्षर कहा जाइछे। अधा शिक्षक सोमवार बुधवार शुक्रवार एवं अन्य अधा शिक्षक अन्य दिन गुड़िक स्कूल आसीबा पई कहा जाइछे। यह छड़ा 8 तारिख मध्य रिजल्ट संपर्क समस्त कागजपत्र छात्र छात्री घरे शिक्षक माने पहुंचाइबे।
नंबर 8 नगड़े बाल्य विवाह जाजपुर जिला सुकिंदा ब्लॉक नगड़े पुणी बाल्य विवाह अभियोग आसी उक्त नाबालक और नाबालिका को उद्धार करिसेंती चाइल्ड लाइन सदस्य गत 30 तारिख में नगड़े एक बाल्य विवाह होइथिला। नगड़ार 14 वर्षीय पुओ एवं केन्दुझर जिलार 14 वर्षीय झील को विवाह करा जाउथिला। ए खबर पाइबा परे चाइल्ड लाइन सदस्य तरफरु एमानंकु उद्धार करा जाइछि। नंबर 9 चाकरी उपर कोरोना माड़ कोरोना द्वितीय लहरी रे प्राय 1 कोटी भारतीय चाकरी हराइचंती। यह छड़ा कोरोना आरंभरू ए पर्यंत देश में 97% परिवार आय कमिछि। सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इंडियन इकोनॉमिक CMI पक्षर मंगलवार दिन यही सूचना दि जाइछि। यह छड़ा सहर रे एबे बेरोजगार हार 17.88%, ग्रामांचल रे यह 9.58% रही। देश में मोट बेरोजगारी हार 12.15%। नंबर 10 पुणी चाइना को फेरिला कोरोना चुआंगडंग प्रदेश में कोरोना आक्रांत चिन्हट होइचंती। स्वास्थ्य विभाग पक्षर यही सूचना मिलिबा परे चीन सरकार एबे चिंता बढ़ी। 27टी नुआ मामला सामना को आसिबा परे एबे लॉकडाउन घोषणा करिसंती स्थानीय प्रशासन। मे 30 तारिख में चुआंगडंग प्रदेशर राजधानी चुआंगझू रे संक्रमित चिन्हट होइचंती। नंबर 11 राज्य में आज पुणी 8000 पास कला कोरोना आक्रांत संख्या। यह सहित रेकर्ड करिछि मृत्यु संख्या। गत 24 घंटा मध्य राज्य में 66,683 जनकर नमूना परीक्षा करा जाइछि। यह मध्यरु 8,399 जनकर कोरोना आक्रांत पॉजिटिव चिन्हट होइछि। सेहीपरि 24 घंटा मध्य राज्य में कोरोना मृत्यु संख्या रेकर्ड करिछि। 40 जन प्राण हराइछन्ति 24 घंटा मध्य। तेबे राज्य में एबे पॉजिटिव हार रहिछि 12.59%। गतकाली थिला 14.2%। खोर्धा जिले में आज सर्वाधिक 1102 जन पॉजिटिव चिन्हट होइछन्ति। नंबर 12 भारत में सहज है विदेशी कोविड टीका प्रवेश। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विभिन्न देशर अनुमति पाइथिबा कोविड-19 टीका एवं भारत में सहजरे लॉन्च करि पारिबे। एही सबु विदेशी टीका को भारत में स्थानीय परीक्षण पाई थिबा बाध्यतामूलक आईन को एबे रद्द कर दिया जाइछि। बुधवार दिन आज ड्रग्स कंट्रोल जनरल ऑफ इंडिया बा DGCI पक्षरु एभली कुआ जाइछि। नंबर 13 कोरोना नेउछि डाक्तरंक जीवन। कोरोना द्वितीय लहरी नेलाणी 594 जन डाक्तरंक जीवन। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन पक्षरु आज यही तथ्य दर्शा जाइछि। एमानक मध्यरु दिल्ली रे सर्वाधिक 107 जन डाक्तर प्राण हराइछन्ति। सेही भली बिहार रे 96 जन, उत्तर प्रदेश रे 67 जनकर जीवन नेइछि कोरोना। राजस्थान रे 43 जन डाक्तर, झारखंड रे 39 जन डाक्तर प्राण हराइछन्ति। आंध्र और तेलंगाना रे 25 जन लेखा डाक्तर जीवन हारिछन्ति। पश्चिमबंग रे 25 जन डाक्तर प्राण हराइछन्ति। ओडिशा रे प्राय 22 जन डाक्तर प्राण हराइछन्ति। नंबर 14 देश में तलमुहा हेलाणी कोरोना ग्राफ। देश में तलकू खसुची कोरोना ग्राफ। 24 घंटा मध्य सारा देशरू 1,32,788 जन नूतन संक्रमित चिन्हट होइछन्ति। तेबे एही 24 घंटा मध्य देश में 3,207 जनकर जीवन नेइछि कोरोना भूताणु। तेबे देशर एबे विभिन्न मेडिकल रे 17,63,000 मामला सक्रिय रहिछि। नंबर 15 खुशी खबर एबे प्रति 2 वर्ष रे थरे हेबो T20 विश्वकप। एणिकी दिनिकिया विश्वकप खेलिबे 14 दल। ICC रो आगामी खेल सूची अनुसार एबे प्रति 2 वर्ष रे थरे हेबो T20 विश्वकप आयोजन। यह सहित दिनिकिया विश्वकप रे 14टी दल को सामिल करा जिवो। आसंता 2027 संस्करण रु यह को लागू करा जिवो। ICC गवर्नर बोर्ड द्वारा 2024 रु 2031 पर्यंत खेल सूची घोषणा हेबा परे यह स्पष्ट होईछि। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप सहित पुणी चैंपियन ट्रॉफी खेल आरंभ करा जिवो। 2024, 2026, 2028 और 2030 T20 विश्वकप रे 20टी लेखा दल को सामिल करा जिवो। एबे दिनिकिया रे 10टी एवं T20 विश्वकप रे 16टी टीम खेलुचंती। 2025 और 2029 रे चैंपियन ट्रॉफी एवं 2025, 2027, 2029 और 2031 रे विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल मैच खेला जिवो।
नंबर 16 जानतु आज पेट्रोल और सुना दर कौन रही राजधानी भुवनेश्वर में। ग्राहक मानू एवं बड़ झटका लगुच। प्रतिदिन तेल दर बढ़ुवा बेले तेबे आज डीजेल और पेट्रोल दर अपरिवर्तित रही। भुवनेश्वर में आज पेट्रोल दर 95 टंका 22 पैसा और डीजेल दाम प्रति लिटर को 93 टंका 3 पैसा रही। से भली आज राजधानी भुवनेश्वर में 22 कैरेट सुना 46,100 टंका एवं 24 कैरेट सुना 10 ग्राम को 50,300 टंका रही।